हाय गाइस, जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि जुलाई 2019 में कंडक्ट किए गए एनटीए नेट एग्जाम का रिजल्ट अभी कुछ टाइम पहले आया है. सो टुडे वी हैव गॉट अ टॉपर विद अस जो आपसे शेयर करेंगे अपनी सारी स्ट्रेटजीज. सो रितांशु, से हाय टू आवर व्यूअर्स. हेलो. सो ही इज रितांशु सिंह एंड रितांशु इज अ जेआरएफ होल्डर. सो इस वीडियो में हम रितांशु का जेआरएफ स्टेटस तो एनालाइज करेंगे ही और उसके साथ विल गेट टू नो हिम अ लिटिल बिट. My name is Ritanshu Singh. I am 21 years old and I have done my schooling from State Board of School Education, Haryana. And I have done my graduation BCom honors from Delhi College of Arts and Commerce. And I am pursuing MCom from Delhi School of Economics. So ये तो आपका educational background हुआ, right? So guys, Ritanshu का ये GRF holding status और भी ज़्यादा great हो जाता है because he's still in college and he's still studying. So Ritanshu is still in his second year and he is pursuing his masters from human resource field. So Ritanshu, आप अपने college के बारे में कुछ बताना चाहेंगे? Yeah, sure. Because Delhi School of Economics अपने ही आप में एक brand है. वहाँ पर मतलब आपको काफ़ी कुछ लर्निंग एक्सपीरियंसेस मिलेंगे और वहाँ का कल्चर इतना ज़्यादा अच्छा है कि आप अपने आप को आपको हर दिन कुछ नया सीखने को मिलेगा. वहाँ पर मतलब बहुत डाइवर्सिटी है एंड ऑल्सो देर आर सो मैनी यू पी एस सी एक्सपीरियंस, देर आर सो मैनी गवर्नमेंट जॉब एक्सपीरियंस, देर आर सो मैनी टीचिंग एक्सपीरियंस एंड टीचरिंग एक्सपीरियंस एंड ऑल्सो So you are getting daily something very new in your life. So guys, अब हम रितांशु से पूछते हैं कि उन्होंने ऐसी कौन सी strategies use की थी that he cracked JRF at such a young age. So रितांशु, आप हमें अपनी कुछ strategies के बारे में बताइए जो हमारे viewers use कर सके या जिसको UGC NET aspirants use कर सकते हैं अपने आने वाले attempts के लिए. Do not stress yourself. Just cool down and go through the whole syllabus first, and then start your strategy. So first of all, I would like to give a brief about the NET exams. This exams is conducted in two phases. First is a paper one, and second is a paper two. In paper one, there is a general topics. It's just check candidates' quantitative abilities, and also in paper one, the syllabus is just reasoning, quants, English, and research and aptitude. And in the second paper, the knowledge of commerce you have studied in back your graduation 3 years is checked. So one more thing I would like to mention here that I am a government job aspirant. I am right now going through the SBI PO recruitment process 2019 and I have my interview on Monday. So while preparing government job exams, मुझे बहुत हेल्प हुई थी अपने गवर्नमेंट जॉब एग्ज़ाम्स प्रिपेयर करते हुए नेट के लिए, बिकॉज देर आर सम पोर्शंस दैट आर ओवरलैपिंग इन नेट एग्ज़ाम एंड इन गवर्नमेंट एग्ज़ाम. फॉर एग्ज़ाम्पल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड इंग्लिश आई कैन ईजिली कवर इट. मुझे इसके लिए ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ा था बिकॉज ये मैं ऑलरेडी गो थ्रू कर चुका था. Also for paper one, I would like to say that आप daily newspaper go through कीजिए. इससे आप अपने other aspirants से one step further रहेंगे because mostly the education news you should focus on that. If while reading newspaper there is some news on education, go thoroughly on this news because in my paper there is a swayam question is come. That's why if you go through the paper, it gives an additional knowledge. And also it will helpful in paper one exam. Basically, जितने भी education field related news आती हैं, आप लोग उसे अच्छे से go through कीजिए. So Ritanshu is giving that advice कि educational background से काफी questions आ जाते हैं. Yeah, and also and if you are government job aspirant, then it will definitely help you in reasoning, quants, and if you are not preparing for any other exam, then if you are facing difficulty in any kind of topic like syllogism in reasoning, direction and blood relations, so go through these videos. Okay. And short texts they are mentioning there, keep practicing on that question, it will helpful. And also don't worry about the time you were in that, you have a lot of so much sufficient time, so don't take it so much stressful. And also there is one topic, research and communication, that you have to prepare, and you can go through the videos, YouTube videos. There are so many channels and there are so many videos available there.
So you can prefer that also. So this is the paper one part, and talking about the paper two, it's all about the commerce and whatever you studied in the last 3 years, here comes. So I'm a government job aspirant, especially SBIPO. So while preparing banking, तो बैंकिंग पोर्शन तो मेरा यहाँ से कवर हो गया था. तो बाकी जो थे मेरे लिए था लॉ, जो लाइक इनकम टैक्स या लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ बिजनेस नया आया है जो कि, तो वहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे. वहाँ पर आपको थोड़ा क्रैमिंग करनी पड़ेगी, रटना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर आपके डायरेक्ट सेक्शंस आते हैं. बाकी जो मार्केटिंग सब्जेक्ट है और क्या कहते हैं आपका इंटरनेशनल बिजनेस हो गया, इसी ये थोड़े वैसे होते हैं, आप इसमें अपनी कॉमन नॉलेज लगा सकते हैं. तो ये आप वो ऑप्शन के थ्रू भी जा सकते हैं, बट द इन इनकम टैक्स यू हैव टू हैव क्रैम दैट रूल्स एंड रेगुलेशंस, वो सारे रूल्स फैक्ट्स एंड फॉर्मूलास याद होने चाहिए. सो रितांशु, कुछ स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस एरियाज या कुछ ऐसे सर्टेन टाइप ऑफ क्वेश्चंस जहां पे आपको प्रॉब्लम लगी हो, बिकॉज एज आई हैव टॉक्ड टू मेनी एस्पिरेंट्स, सो वो सारे एस्पिरेंट्स कहीं ना कहीं रीजनिंग वाले क्वेश्चंस में फंस जाते हैं या कुछ प्रॉब्लम्स फेस करते हैं या मैचिंग वाले क्वेश्चंस में कुछ डिफिकल्टी फेस करते हैं. सो लाइक डू यू हैव अ सॉल्यूशन फॉर सच प्रॉब्लम्स? सो फॉर फर्स्ट ऑफ ऑल टॉकिंग अबाउट रीजनिंग पोर्शन, यू हैव टू कीप प्रैक्टिसिंग. फॉर एनी एग्जाम यू फर्स्ट हैव टू प्रिपेयर स्ट्रेटजी एंड देन गो फॉर द क्वेश्चन पेपर, लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर. इट रिवील्स लॉट अबाउट द पेपर. इफ यू गो थ्रू द लास्ट ईयर पेपर्स देन यू नो एंड कीप प्रैक्टिसिंग ऑन द क्वेश्चंस, यू ट्राई टू नो आउट न्यू स्ट्रेटजीज, न्यू मैथड टू सॉल्व दैट क्वेश्चन. So for reasoning, there is a practice which is helpful. And also I would like to mention that in paper 2, there are some certain questions like match the following. In that portion, you can, if you, there is a non-negative marking in that paper. So this is a plus point for you. So अगर आपको नहीं आता है, जैसे income tax का कोई आया है, आपको हल्का हल्का याद है, तो आप क्या कर सकते हैं कि नेट के पेपर में मैंने ऐसा एक पैटर्न देखा था अपना टाइम पे जब मैं क्वेश्चन पेपर सॉल्व करता था, कि नेट के जो ऑप्शंस होते हैं वो एलिमिनेट कर सकते हैं हम. जैसे आया आपके मैथ जो फॉलोइंग ए बी सी डी फोर पोर्शन है, वी यू हैव टू मैच फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू फाइंड आउट दोज ऑप्शन दैट आर कॉमन. फॉर एग्जांपल ए इज मैच विद फर्स्ट, सो What are the options they are matched? तो आप उसको आइडेंटिफाई कर लीजिए. अब आपके वो आइडेंटिफाई करने में ऐसे में सिर्फ आपके दो ऑप्शन ऐसे होंगे जो मोस्टली आइडेंटिफाइड होंगे. सो इन दैट फर्स्ट ऑफ ऑल आप आइडेंटिफाई करिए, उसके बाद जहाँ पर मतलब डिफर कर रहे हैं वो ऑप्शन, तो आप उनको ध्यान से देखें. आपके पास टाइम होगा बहुत, तो इसलिए आप आराम से देखिए, टेक योर टाइम एंड ट्राई टू recollect, recall, but try to recall that option कि आपने ये क्या पढ़ा, कहाँ पढ़ा था, क्या हल्का section हो सकता है, क्योंकि because there are questions that section 10, subsection AA, section 10, 3A, या जो usually याद नहीं रहते हैं, तो आपको मोटा मोटा याद रहेगा. जैसे section 10 याद रहेगा तो हाँ ये हो सकता है, तो आप वो लगा दीजिए, mostly वो question ठीक हो जाते हैं. In that sense. So I think this matching questions wali strategy can be really useful for all the NET JRF aspirants jo prepare kar rahe hain, wo apne mocks ko bhi I think ye strategy use karte hue attempt kar sakte hain. So Ritanshu, one thing that I would like to ask you, abhi aapne bataya ki aapne SBI ka bhi means clear kiya hai, so you are preparing for government exams. So aapne JRF bhi crack kiya and now you are preparing for government exams. So like what are your future plans? Do you plan to go into teaching ya fir aapko government सेक्टर में ही या पब्लिक सर्विसेज में ही इंटरेस्ट है? सो वुड यू लाइक टू मेंशन समथिंग टू आवर व्यूअर्स के आफ्टर नेट उनके पास टीचिंग तो सबसे मेजर ऑल्टरनेटिव है ही, बट अपार्ट फ्रॉम टीचिंग वो क्या क्या और ऑप्ट कर सकते हैं या कौन से एग्जाम्स हैं जिनका ओवरलैप है नेट के साथ? सो वंस दे आर प्रिपेयरिंग फॉर नेट JRF एग्जाम, वो अपनी उस नॉलेज को उन ऑल्टरनेट एग्जाम्स में भी यूज कर सकते हैं. सो शेयर समथिंग विद अस. So first of all, I want to mention here that every person have some priorities. So my priorities is firstly to secure my life self. Therefore, the job security is my priority. Therefore, I am going for a government job. But I did not say that ki teaching bura hai, net se kuch nahi hoga.
कि बट नेट भी क्वालिफाई करना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है. अगर आपके गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर करें साथ में नेट कर लेते तो अच्छी बात है, आपके लिए बैकअप हो जाएगा. बट मैं ये ऐसा नहीं कर रहा कि अगर आपने नेट के लिए ही पूरी तरीके से डेडिकेटेड हैं तो ये गलत है कि मतलब इसमें इसका कोई स्कोप नहीं है. नहीं, नेट का भी बहुत स्कोप है क्योंकि इससे आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं. मैंने काफ़ी कुछ ओवरलैप फेस किए हैं वाइल प्रिपेयरिंग फॉर. If you are preparing for any kind of government exams, it will helpful in net, cracking the net. Because in every government exam, there is an aptitude, there is a reasoning, there is a English. Therefore, you just go through that. So it will definitely help you in cracking the net. Okay. So these are the some overlapping sections. And also, while preparing banking, this is also overlapping in paper 2. Okay. That's because I remember that in my paper there is a question on Basel norms. Right. Most of the people does not know that what is Basel norm. Mm-hmm. If they are also pursuing commerce because banking is not the subject. Right. That's why they did not know about what. Yeah. So इसके लिए आप तो ये मेरे लिए helpful था काफी. तो बैंकिंग का मतलब मैंने जब सिलेबस देखा तो मुझे काफ़ी कुछ हेल्पफुल हो गया. तो इसलिए जो मेरे वीक एरियाज थे जैसे इनकम टैक्स हो गया तो उस पर मैंने ज़्यादा फोकस किया. लीगल एस्पेक्ट्स हो गए तो वो मैंने फोकस किया ज़्यादा. तो ये है. और सो आप नेट के नेट तो दे ही सकते हैं लेकिन साथ में आप किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के लिए भी प्रिपेयर कर सकते हैं. नेट के लिए आपको ज़्यादा एग्जॉस्ट होने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज देयर आर टाइम इज सो मच सफिशिएंट. बट इन गवर्नमेंट जॉब जो भी आप लोग कर रहे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि वहाँ पर कितना ज़्यादा कंपटीशन होता है. कोई मतलब कंप्लीट नहीं कर पाता अपना पेपर बिकॉज वहाँ एक घंटे में आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे. मतलब लेस देन वन मिनट आपके लिए पर क्वेश्चन होता है. बट इन नेट सो इन नेट देर इज़ 180 मिनट्स पेपर एंड 150 क्वेश्चन यू हैव टू सॉल्व इट. सो द ईच क्वेश्चन कैरी 1.2 मिनट्स. सो यू कैन ईजिली सो आपके पास टाइम प्रेशर तो बिल्कुल भी नहीं है. तो इसलिए आप आराम से कूल होके उसको देखिए, क्वेश्चन को एनालाइज कीजिए. अगर आपको नहीं आता तो ट्राई करिए कि आपने कहीं पढ़ा है नहीं पढ़ा हो तो उस तरीके से हेल्पफुल हो सकता है. और प्लस में ये है कि आप टीचिंग के साथ साथ कुछ और अदर एग्ज़ाम्स भी ट्राई कर सकते हैं बिकॉज टीचिंग इज़ अ प्रोफेशन दैट यू हैव सो मच सफिशेंट टाइम. वाइल प्रिपेयरिंग नेट ऑल्सो यू हैव सो मच टाइम. सो आप SSC CGL दे सकते हैं, IBPS PO के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, SBI PO इज़ अ ऑप्शन. And so they are also good option. If you are cracking that other exam, government exam, it gives a sense of achievements. You are motivated and also... Even cracking JRF gives you a sense of motivation. Yeah, also cracking JRF is also giving sense of motivation. So basically like आप कहना चाहते हैं कि जितने भी viewers, जो भी NET JRF aspirants हैं, अगर वो NET के लिए prepare कर रहे हैं तो simultaneously वो और government exams को भी aim कर सकते हैं. जैसा कि आपने बताया. बिल्कुल because मैंने जैसा कहा कि मेरी जो preparation strategy थी वो around 1 month की थी. तो ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं ये नहीं कह रहा कि आप 1 month में सब कुछ कर सकते हैं और क्रैक कर सकते हैं. मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरा जनवरी में IBPS PO का इंटरव्यू था. तो देन मैंने सब कुछ रिवाइज कर लिया था अपने ग्रेजुएशन के. सो इट्स विल बी हेल्पफुल. सो इट टेक मी लेस टाइम टू प्रिपेयर फॉर नेट JRF नेट एग्ज़ाम्स. तो इसलिए मैं मुझे 1 महीना लगा था और मुझे जस्ट रिवाइज अप करना था क्योंकि मैं ऑलरेडी रिवाइज कर चुका था. सो therefore I would like to suggest that while preparing NET you can also try for other government job exams. So Ritanshu, I would like to highlight one thing that tumne ye bola ki काफी बार preparation काफी hectic हो जाती है और exhausting हो जाती है aspirants के लिए. So in that case like तुम्हारी ऐसी कोई hobbies या ऐसा कोई भी interest which helped you out in case you were very tired while preparing for the exams. Hobbies are the things that which you are interested in. Hobbies are the part of life. There are the certain situations where are you exhausted. So therefore you just doing things that you are liking. It will give you a refreshment and refresh your mind and energize you. So
मैं अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ. जब मैंने मतलब एम कॉम स्टार्ट किया था तो एम कॉम में दो दो घंटे की क्लासेस होती हैं प्लस में मैंने उस टाइम बैंकिंग का भी फॉर्म भर दिया था, तो वो भी प्रिपेयर करना था मुझे. और मुझे ट्रैवलिंग में भी काफ़ी एक डेढ़ घंटा या दो घंटा चला जाता था, तो मैं जैसे घर पहुंचता था तो मैं काफ़ी थक जाता था. तो उस टाइम पे मैं क्या करता था, एक घंटे में तो जैसे अपनी हॉबीज़ लाइक मेरी हॉबीज़ हैं म्यूज़िक सुनना एंड ऑल्सो लाइक प्लेइंग चेस विद माई ब्रदर. सो मतलब मैं जाते ही घर पे म्यूज़िक सुनता था और प्लस मैं कभी कभी मैं चेस खेलता था अपने ब्रदर के साथ. तो इससे मेरी एनालिटिकल स्किल्स काफ़ी इंक्रीज होती थी चेस खेलने से. काफ़ी वो आपका शार्प माइंड हो जाता है प्लस या वो. तो उस टाइम पे मैं बहुत ही ज़्यादा एग्जॉस्टेड हो जाता था क्योंकि दो दो घंटे की क्लासेस लेना, 5 बजे छुट्टी होती थी एंड घर पहुँचना फिर या और उसके बाद फिर बैंकिंग का भी प्रिपेयर करना. तो मेरे लिए सिर्फ 4 घंटे रहते थे सोने के लिए. सो आई थिंक यू आर मोटिवेटेड विद दिस. सो बहुत एग्जॉस्ट हो जाते थे. तो इसलिए हॉबीज़ आर दी पार्ट ऑफ लाइफ, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. आप अगर आपको कुछ अच्छा लगता है तो आप ये नहीं कि डायरेक्ट बस स्टडीज़ करनी है किसी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए. आप अपनी हॉबीज़ को परस्यू कर सकते हैं अपने आप को एनर्जाइज़ करने के लिए. अगर आपको कुछ भी लाइव पसंद हो तो आप उसे डेली परस्यू कीजिए, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो डोंट टेक इट नेग्लिजिबल. अगर आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, डोंट टेक इट सो मच सीरियस दैट इट अफेक्ट्स योर लाइफ, इट्स अफेक्ट्स योर बॉडी. सो यू विल नॉट, अगर ये आपको अफेक्ट करता है तो आप उसमें अच्छा नहीं कर पाएंगे. तो इसलिए आप अपनी हॉबीज़ को ज़रूर परस्यू कीजिए. एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू मैंशन हेयर दैट टेक प्रॉपर स्लीप बिफोर गोइंग टू द एग्ज़ाम. बिफोर गोइंग टू एग्ज़ाम डोंट फील सो मच प्रेशर, बिकॉज इन माई सेंटर जून का टाइम था तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही थी, पता नहीं है. तो मेरे सामने एक लड़की बेहोश हो गई थी. तो ये नहीं होना चाहिए, टेक प्रॉपर स्लीप. इट्स नॉट, अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया, टेक अ डीप ब्रीथ एंड जस्ट ट्राई टू थिंक दैट मुझे अपना बेस्ट देना है. क्लियर हो या ना हो कोई बात नहीं, हमें सीखने को मिलेगा इससे. हम अगर इस बार नहीं होगा तो हम अगली बार अपने जो वीक एरियाज हो गए उस पर वर्कअप करेंगे और उसको ट्राई करेंगे ओवरकम करने का. इसलिए डोंट फील लाइक कि आप फेल हो गए, अब आप नहीं कर सकते. तो इसलिए वो आप इसको इस तरीके से मत लीजिए. आप में कुछ कमियां रह गई होंगी, इस उससे आप मोटिवेट होइए और अपने मतलब जो आपका डेली रूटीन है उसको गिव अप मत कीजिए. आप वही रखिए, अपना हॉबीज़ परस्यू कीजिए, टेक प्रॉपर स्लीप, टेक अगर आपको स्पोर्ट्स परस्यू करते हैं तो स्पोर्ट्स खेलिए जरूर, कि ये आपका एक जिंदगी का महत्वपूर्ण हिस्सा है. सो गाइस, दिस कम्स फ्रॉम द टॉपर दैट डू वर्क हार्ड, गिव योर बेस्ट, प्लस एट द सेम टाइम कीप योरसेल्फ हैप्पी, बिकॉज हैप्पी रहेंगे तभी अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे. सो लेट्स ऑल थैंक रितांशु फॉर सच इनसाइट्स अबाउट द नेट JRF एग्जाम, एंड आई होप आप लोगों को ये वीडियो काफी यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगेगा. सो रितांशु के इस हार्डवर्क के लिए और उनके JRF अचीव करने के लिए वी हैव अ लिटिल रिवॉर्ड विद अस फॉर हिम. सो रितांशु, हियर इज योर रिवॉर्ड. थैंक यू. सो आई होप यू विल रियली लाइक इट एंड डू रिमेंबर अस आफ्टर दैट. सो वुड यू लाइक टू बिड गुड बाय टू आवर व्यूअर्स? अगर आप फेल होते हैं तो डोंट टेक इट एज अ फेलियर, टेक इट एज अ सेटबैक. जस्ट वो उसको आप ओवरकम कीजिए, ट्राई कीजिए आपने कहाँ कहाँ गलतियाँ रह गईं और उसको वो दोबारा से आप री एनर्जाइज होइए, मोटिवेट होइए उससे, और आपको क्रैक करना है अगली बार, ये सोच के इस तरीके से प्रिपरेशन कीजिए. और इस तरह इतना भी नहीं करना है कि प्रिपरेशन की आपकी हेल्थ को अफेक्ट कर जाए, बिकॉज हेल्थ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो गाइज, आई होप यू लाइक दिस वीडियो, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो देन डू हिट द लाइक बटन, प्रेस द बेल आइकन, एंड यू कैन ऑल्सो सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर मोर सच रिलेटेड वीडियोज. So, thank you for watching this video.